Hello friends, I am Rajiv Singh here, and from today we are going to start a new session to know how to crack the BPSC, means how to get a final selection in BPSC. Friends, during this session, today's session and forthcoming session, we will discuss about the syllabus of all the PT and mains, as well as GS and optionals, as well as we will be taking classes for optional history as well as history for PT exams as well as mains exams and your general studies paper. Dear friends, let me tell something about myself. I am Rajiv Singh, one of the topper of 48 to 52 BPSC, and I always have some interest in teaching students and to guide them to achieve something in their life. It's some type of thing, you can say it has been my passion. So friends, from today onwards we are starting a new journey, we are starting a new phase of BPSC preparation. In this step by step we will know each and every step how to clear this exam. Dear friends, before going to this thing, we must understand ki after having so many career options, a plethora of career option you can choose from, why one has chosen BPSC as a career. And moreover, you can understand that this it's a service, you understand that it's called state civil services. So you must be by today, if you are studying for so many days, so many years, and for so long, you must understand what is the meaning of service. Means the officers who are employed by BPSC are working in different departments to serve the people. It's not just a simple job like in bank or railway or SSA like this thing. It's a service in which an officer is serving the people of a state by this they are serving the people of the nation. And they have capabilities, they have power, they have authority to bring some great changes in their lives. Dear friends, we all aware that our country got independence in 1947, and during the same period of time many other countries like China and many other states of Asia and Africa got independence. And if we see the journey of development of India since 1947, you can see there are so many gaps, there are so many mistakes, there are so many fallacies, and by that there are so many problems which are crept into Indian society, Indian economy, and in general way of life of India. जैसे अभी कोरोना का ये चल रहा है, रोज टीवी पे आप देख रहे होंगे, न्यूज़पेपर में आप देख रहे होंगे किस तरह से जो बिहार के मजदूर हैं वो दिल्ली से, मुंबई से, महाराष्ट्र के और अदर सिटीज से, इवन कि केरला, तमिलनाडु से बहुत सारे लोग बिहार आना चाह रहे हैं. सरकार हालांकि बहुत कुछ कर भी रही उनके लिए, फिर भी वो लोग, बहुत सारे लोग जो हैं पैदल चलने तक मजबूर हैं. यू कैन जस्ट इमेजिन कि पर्सन कवरिंग 2000 किलोमीटर, इवन 500 किलोमीटर बाय फुट. इट्स सच ए बिग ट्रेजिक इन देयर लाइफ. और आप इसके साथ ही आप जनरल डेज में भी देखते होंगे किस तरह से बिहार में गरीबी या शिक्षा, मेल न्यूट्रिशन, करप्शन, हाँ, ये डिलेपिटेटिंग गवर्नमेंट इंफ्रास्ट्रक्चर, बिल्डिंग्स आर देयर. मतलब सिंपली विल से देर इज नथिंग इन बिहार, बिहार में कुछ हो ही नहीं सकता है, समथिंग टाइप ऑफ थिंग्स कम ईच एंड एवरी वन माइंड. तो डियर फ्रेंड्स, इफ यू आर ट्राइंग टू गेट सेलेक्शन इन ए बीपीएससी, यू हैव अ ग्रेट चांस टू सर्व द नेशन बाय बिकमिंग ए पार्ट ऑफ इट, टू सर्व दीज बेसिक प्रॉब्लम्स ऑफ आवर स्टेट. जो भी ऑफिसर्स इस सेवा से होते हैं, सपोज दैट डिप्टी कलेक्टर्स हो गए, DSP हो गए, फिनांस सर्विस के लोग हो गए, रजिस्ट्रार हो गए, और इस तरह से दो भी सर्विसेज इसमें हैं, वो लोगों की लाइफ से डायरेक्ट लिंक्ड होती है और उनकी लाइफ में एक बेहतर बदलाव लाने के लिए, साथ साथ उसके बिहार की इकोनॉमी में, सोसाइटी में, सिस्टम में, वर्किंग सिस्टम में सुधार लाने के लिए वे लोग रिस्पॉन्सिबल होते हैं. दे हैव डायरेक्ट लिंक टू द लाइफ्स ऑफ द पीपल एज वेल एज द सिस्टम.
और आप देख भी रहे होंगे कि आज जो कोरोना को लेके इतना सारा संगामा मचा हुआ है, तो जो ऑफिसर्स इसके लिए हैं, जो सारा सिस्टम देख रहे हैं, सारे अरेंजमेंट्स देख रहे हैं, जो भी सारा कुछ सिस्टम क्रिएट करके लोगों को एक जगह से दूसरी जगह पहुंचा रहे हैं, उनके खाने पीने रहने की व्यवस्था कर रहे हैं, तो दे ऑल द फाइनल ऑफिसर्स आर फ्रॉम द सिविल सर्विसेज, मींस द बीपीएससी एंड यूपीएससी। और जो बीपीएससी के लोग होते हैं वो डायरेक्ट पब्लिक से जुड़े होते हैं, और इसके कारण वो जानते हैं कि लोगों की समस्याएं क्या है और उसको हम कैसे ठीक कर सकते हैं। सो हम थोड़ा सा आपका ध्यान इस तरफ आकृष्ट करना चाहेंगे कि बिफोर जंपिंग इनटू द एग्जाम पैटर्न ऑफ दिस बीपीएससी, आपको अपने आसपास की तरफ देखना चाहिए और ये जो भी समस्याएं बिहार में हैं उनमें से जो समस्या आपको ज़्यादा हर्ट करती है, हाँ, जो भी समस्या आपको ज़्यादा परेशान करती है, जो भी समस्या लगता है कि नहीं इसको हमारे बिहार के समाज से दूर कर देना चाहिए, चाहे वो गरीबी हो, चाहे लिट्रेसी हो, चाहे अनएम्प्लॉयमेंट हो, तो दिस सर्विस इज गोइंग टू गिव यू अ बेटर ऑप्शन टू अचीव दैट गोल, टू रिमूव सच पॉलिसी इन आवर सोसाइटी। सो आई विल रिक्वेस्ट यू दैट कि बिफोर जंपिंग इन टू इट यू शुड डिसाइड अ गोल ऑफ लाइफ। अगर हमने सिविल सर्विसेज में ही जाना है तो देयर मस्ट बी ए गोल कि अगर हम सिविल सर्विस में जाते हैं तो वहाँ जाके हमको ये कर देना है, हमें गरीबी हटाने की दिशा में काम करना है, हमें जो बिहार में अनएम्प्लॉयमेंट है उसकी दिशा, उसको अनएम्प्लॉयमेंट कम करने की दिशा में काम करना है, बिहार में जो इतना करप्शन है उसको कम करने के लिए करने की दिशा में काम करना है, हमें इंफ्रास्ट्रक्चर सुधार करने की दिशा में काम करना है, इंडस्ट्रियलाइजेशन के क्षेत्र में हमें काम करना है। सो अगर इस तरह का वर्दी गोल आप अपने लाइफ में रखते हैं तो इट विल कीप यू मोटिवेटिंग इन दिस टीडियस जर्नी ऑफ क्लियरिंग बीपीएससी। यू नो बीपीएससी का एग्जाम 3 स्टेज में होता है ऑल नो, और ये जो 3 स्टेज होता है कभी लिमिटेड नहीं होता है कि 1 साल में हो जाए या 6 महीने में हो जाए। बीपीएससी का एग्जाम पैटर्न बहुत लंबा चलता है, जिसके कारण अगर किसी पर्सन में ग्रिट एंड डिटर्मिनेशन नहीं हो, उतना पेशेंस नहीं हो, तो वो धीरे धीरे पेशेंस लूज करना शुरू कर देता है। तो इसके कारण क्या होता है कि इसका रिजल्ट अल्टीमेटली फाइनल रिजल्ट पे पड़ता है। इसलिए आई विल हैव अ रिक्वेस्ट टू ऑल द स्टूडेंट्स, ऑल द पीपल हुएवर वांट टू क्लियर बीपीएससी, दैट बिफोर गोइंग टू द एग्जाम मेक अ गोल फॉर योरसेल्फ कि फाइनली हाउ यू कैन कंट्रीब्यूट टू द स्टेट एंड बाय दिस हाउ यू कैन कंट्रीब्यूट टू द नेशन, बी अ हीरो इन योरसेल्फ। यू नो देयर आर इन इंडिया जनरली यू कैन से देयर इज अ हीरो कल्ट, क्रिकेटर्स को, सीनियर स्टार्स को, पॉलिटिशियन को अपने हीरो की तरफ पूछते हैं, बट दिस सर्विस गिव यू अ चांस टू बिकम ए हीरो योरसेल्फ। आप इतने कैपेबल हो सकते हैं कि इतने पावर आप में हो सकती है, इतनी अथॉरिटी आप में हो सकती है कि आप लोगों की ज़िंदगी में डायरेक्ट दखल दे के उनकी ज़िंदगी को बेहतर करने की लिए की दिशा में काम कर सकते हैं। और जितना ही स्ट्रॉन्गर आपका गोल होगा, हाँ, उतना ही सक्सेसफुल आपकी लाइफ होगी, वो साथ साथ उतना ही चांस होगा कि आप इस एग्ज़ाम को क्लियर कर लें। क्योंकि जब इस जर्नी में हम एग्ज़ाम की जर्नी में आएंगे, जब हम बहुत सारी डिफिकल्टीज को फेस करेंगे, तो वो जो वर्दी गोल्स होता है, जो ग्रेटर गोल्स होता है, दैट विल हेल्प यू टू गेट थ्रू द एग्जाम। सो डियर फ्रेंड्स, आई विल रिक्वेस्ट यू दैट बिफोर जंपिंग इन टू द स्ट्रीम, यू मस्ट हैव ए वर्दी गोल टू what you are going to do by joining this service. And dear friends, one more, let us go towards the exam pattern. You know, suppose that कि अगर आपने कभी एग्जाम दिया होगा या फिर एग्जाम देने वाले हैं, तो देखा होगा कि जब हम एग्जाम सेंटर पर जाते हैं, देर वेरियस टाइप ऑफ स्टूडेंट्स आर देयर। कुछ लोग मेडिकल से भी होते हैं, MBBS के हुए होते हैं, बहुत सारे इंजीनियरिंग के स्टूडेंट्स होते हैं, बहुत सारे MBA के स्टूडेंट्स होते हैं। हाँ, तो अगर आपको वहाँ पे जाके लगता है कि अरे यार, देर आर सो मेनी स्टूडेंट्स, वेयर इज़ माय चांस इन गेटिंग थ्रू दिस एग्जाम, हमारा कहाँ ऑप्शन है, इतने सारे अच्छे अच्छे स्टूडेंट्स हैं, तो वेयर इज़ माय ऑप्शन। लेकिन डियर फ्रेंड्स, आई वुड लाइक टू रिमाइंड यू दैट ही बीपीएससी इज गिविंग ए लेवल प्लेइंग फील्ड टू ऑल द स्टूडेंट्स, वेदर दे आर फ्रॉम साइंस पैटर्न्स और दे आर फ्रॉम इंजीनियरिंग और दे आर फ्रॉम मेडिकल और फ्रॉम अदर टेक्निकल स्ट्रीम। हाँ, और अगर कोई सिंपल आर्ट्स या साइंस ग्रेजुएट है तो सबके लिए बराबर हो जाता है, क्योंकि जो टेक्निकल वाले हैं तो उनको GS के बारे में बहुत ज़्यादा पता नहीं होता है। हाँ, और इस तरह से बहुत सारे दूसरे स्टूडेंट हैं जो जिनके वो साइंस का पैटर्न है या फिर टेक्नोलॉजी वाले पढ़ने वाले हैं, तो वो उनके लिए नया होगा। सो बाय दिस वे इट इज़ इक्वल प्लेइंग फील्ड फॉर ऑल पीपल। और अगर
अगर आपका बैकग्राउंड एजुकेशनल बैकग्राउंड अभी तक बहुत ही ज़्यादा ब्राइट नहीं रहा है, आप टेंथ में बहुत ज़्यादा अच्छे स्टूडेंट नहीं रहे हो या ट्वेल्थ में बहुत ज़्यादा अच्छे स्टूडेंट नहीं रहे हो, या फिर लाइफ में कुछ ऐसी समस्याएं आ गई हैं कि आपने पढ़ाई पर उस समय बहुत ज़्यादा ध्यान नहीं दे पाया है, लेकिन स्टिल यू हैव सम फायर इन योर सेल्फ, अगर सब यू हैव सम ग्रेटर डिटर्मिनेशन टू डू समथिंग और यू वांट टू अचीव समथिंग ग्रेटर इन लाइफ, यू वांट टू डू समथिंग गुड फॉर द नेशन एंड द सोसाइटी, देन इट्स अ ग्रेट चांस, इट्स अ ग्रेट अपॉर्चुनिटी फॉर यू टू गो थ्रू, गो फॉर दिस एग्जाम एंड क्लियर दिस एग्जाम एंड अचीव योर गोल, अचीव योर ड्रीम्स एंड व्हाट एवर यू वांट टू डू इन लाइफ थ्रू दिस सर्विस यू कैन डू इट। सो अगर आपका बैकग्राउंड बहुत बढ़िया नहीं रहा है, स्ट्रगलस भी रहा है, तो डिसहर्टेन होने की जरूरत नहीं है। अगर आप सच में इस सेवा में आना चाहते हैं, बीपीएससी पास करना चाहते हैं, तो यू हैव अपॉर्चुनिटी टू डू इट। डियर फ्रेंड, लेट अस मूव फॉरवर्ड। और सबको पता है कि एग्जाम तीन पार्ट्स में होता है, पीटी, मेंस एंड इंटरव्यू। अब यहाँ पे हम आपका ध्यान थोड़ा सा आकर्षित करना चाहेंगे कि जनरली जो हम एग्जाम की तैयारी करते हैं तो सिर्फ पीटी के लिए करते हैं, जनरली करते हैं लोग, या फिर सोचते हैं कि चलो मेंस के लिए कर लेते हैं, फिर जब पीटी का एग्जाम आएगा तो एक दो महीने तैयारी कर लेंगे, और फिर इंटरव्यू के बारे में तो हम शुरू में ध्यान ही नहीं देते हैं, जबकि हमारा पर्पस होता है कि हम फाइनली सेलेक्ट हों, और फाइनल सिलेक्शन के लिए हमें पीटी, मेंस और इंटरव्यू तीनों को क्रॉस करना जरूरी है। डियर फ्रेंड्स, हियर आई विल सजेस्ट यू दैट कि जब हम अपनी स्टडी कर रहे हैं, जब आप अपनी पढ़ाई कर रहे हैं, तो अपने स्टडी पीरियड को तीन हाफ में डिवाइड कर दें, थ्री हाफ, एंड आई विल सजेस्ट यू थ्री एंड वन मोर हाफ। वन हाफ में आप पीटी रख लीजिए, वन थर्ड में आप पीटी रखिए, वन थर्ड आप मेंस के लिए रखिए, वन थर्ड में आप ऑप्शनल रखिए, साथ में थोड़ा समय अपने पर्सनालिटी बिल्डअप करने पे भी दें, ताकि जब आप इंटरव्यू कॉल आए उस समय आप ऐसा ना हो कि आप रॉन्ग फुट पे पाए जाए, पता चले कि अरे अभी आई हैव टू प्रिपेयर अ लॉट। सो थ्रू जर्नी ऑफ दीज एग्जाम्स, थ्रू द डिफरेंट स्टेजेज, आप अपना इंटरव्यू की तैयारी भी थोड़ा थोड़ा करते जाएँ। इट डजेंट मीन कि आप जो है घंटा दो घंटा समय दें, फिर भी थोड़ा थोड़ा समय साथ में देते चले, सो देट कि जब इंटरव्यू कॉल आए उस समय तक आप काफ़ी सशक्त हों और इसको फेस करने के लिए आप रेडी हों। और जो सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट पार्ट है डियर फ्रेंड्स, कि हमें ये समझना है कि हम सिर्फ पीटी क्लियर करने के लिए एग्ज़ाम नहीं दे रहे हैं, ना ही हम मेंस एग्ज़ाम क्लियर करने के लिए दे रहे हैं। हमारा जो फोकस है, हम जो इतना मेहनत कर रहे हैं, हम जो स्टडी कर रहे हैं, वी आर सैक्रिफाइसिंग लॉट मेनी थिंग्स फॉर दिस थिंग, तो हमारा फाइनल गोल है कि हम बीपीएससी की मेरिट लिस्ट में आए। ऐसा नहीं कि चलो हमने पीटी पास कर लिया देन आई हैव डन ऑल द थिंग्स, हमने मेंस कर लिया दैट्स ऑल द थिंग, पता चला फाइनल में जाके सिलेक्शन ही हो रहा है। तो हमें जो अपना स्टडी पैटर्न है वो इस तरह से डिसाइड करना है, इस तरह से फॉर्मुलेट करना है कि हम फाइनल सिलेक्शन तक की जर्नी को आसान कर सकें। इसलिए हमने जैसा हमने अभी डिस्कस किया कि हमें जो अपना स्टडी पैटर्न है कि सपोज दैट कि अभी हमारा एग्ज़ाम के समय में, अभी एग्ज़ाम का टाइम हमें नहीं पता है, अभी नोटिफिकेशन नहीं आया है, और हम आज से ही, अगर आप पहले भी आपने बहुत सारा स्टडी कर लिया होगा, और अगर हम आज से स्टडी शुरू करते हैं, तो अपने टाइमिंग को इस तरह से तीन पार्ट में डिवाइड कर दें। फर्स्ट पार्ट आपका हो जाए पीटी के लिए, और पीटी के लिए समय पता है कि सभी एग्ज़ाम्स उतना ही महत्वपूर्ण है, अगर आप पीटी नहीं क्लियर कर पाएंगे तो आप कितनी भी आपकी मेंस की तैयारी है तो वो कुछ नहीं हो पाएगा, इंटरव्यू में जाके आपके बहुत अच्छे मार्क्स नहीं आते हैं तो उसका रिजल्ट, डायरेक्टली रिजल्ट आपके फाइनल सिलेक्शन में पड़ेगा। इसलिए चूंकि मेंस का सिलेबस बड़ा होता है, उसमें जीएस भी होता है, आपका ऑप्शनल पेपर भी होता है, तो आपने जो तीन पार्ट में हमने जो टाइम डिवाइड करने की बात करी है, तो उसमें फर्स्ट वन थर्ड जो है आप मेन पीटी के लिए तैयारी करें, सेकेंड वन थर्ड पार्ट जो है आप जीएस मेंस के लिए तैयारी करें, साथ में आप जीएस ऑप्शनल का वन थर्ड में तैयारी करते रहें, साथ साथ में इंटरव्यू के लिए भी कुछ तैयारी करें, तो ऐसे होगा क्या कि आपकी स्टडी एक टोटलिटी में होती रहेगी, और जैसे जैसे आप स्टडी करते जाएंगे तो और जैसे जैसे आपको लगेगा कि हम ऑलरेडी सिलेबस कवर करते जा रहे हैं, तो उसी तरह का कॉन्फिडेंस आपके अंदर आते जाएगा। और एट द एंड ऑफ एग्जाम, सपोज दैट कि हमारा एग्ज़ाम का डेट पीटी का आ गया है, तो महीने उसके एक या दो महीने हम थोड़ा पीटी पे ज़्यादा टाइम फोकस करेंगे, और जब पीटी ख़त्म हो जाएगा तो फिर हम पूरा टाइम मेंस पे डिवोट करेंगे। तो हमारी स्ट्रेटजी इस तरह की होनी चाहिए, हमारी प्लानिंग अभी से ऐसी होनी चाहिए कि हम सारे ऑप्शन पे अच्छे से ध्यान दे सकें, जो सारे एग्जाम्स क्वेश्चंस हैं, जो सारे सिलेबस हैं, जो भी सारे सब्जेक्ट्स हैं, उस पर हम बहुत अच्छे से फोकस कर सकें,
ताकि इस जर्नी हम बीच में ना अटक सकें और हम फाइनल मेरिट लिस्ट पे जा सकें। अब हम लोग पीटी की बात करते हैं, पैटर्न ऑफ पीटी की बात करते हैं। डियर फ्रेंड्स, यू नो इट्स ए जन एक सिंपल बिहार में कहावत है, या फिर आप लोग समझते भी होंगे कि बिहार में जो भी ग्रेजुएट है और जिसका भी एज बीपीएससी के मापदंड के अनुसार अभी भी वो एलिजिबल हैं और जो भी थोड़ा बहुत पढ़ाई से रिलेटेड है, वो मैक्सिमम लोग बीपीएससी के एग्जाम में अपियर होते हैं। नंबर्स गो लाख्स। तो आप सोचते होंगे कि अरे इतनी बड़ी भीड़ में तो हमारा कंपटीशन बहुत ज़्यादा टफ है, बट एक्चुअल में होता नहीं। एक्चुअली क्या है कि आप अगर कभी पीटी का क्वेश्चन पेपर प्रीवियस ईयर्स का लेके देखें तो सम टाइम्स इवन है कि ये पूछ देता है कि बिहार के मुख्यमंत्री कौन है, इवन पूछ देगा कि पटना किस नदी के ऊपर बसा हुआ है, इवन पूछ देगा कि बाढ़ का थर्मल पावर किस स्टेट में। तो सच टाइप ऑफ सिली क्वेश्चन निजी क्वेश्चन आर ऑल्सो बींग आस्क्ड। तो होता है क्या कि जब कोई भी स्टूडेंट उस क्वेश्चन पेपर प्रीवियस क्वेश्चन पेपर को पलट के देखता है तो लगता है कि अरे ये तो क्वेश्चंस बहुत आसान है, इसको तो हम भी कर सकते हैं, एंड बिकॉज ऑफ दैट दे स्टार्ट डूइंग प्रिपरेशन। लेकिन है कि वो सिर्फ क्वेश्चन आसान तो होता नहीं है, दो चार क्वेश्चन उस तरह के होते हैं। तो और जैसे जैसे वो आगे बढ़ता है तो लगता है कि अरे तो बहुत लेंदी है, एग्जाम में जाते हैं बहुत अच्छा स्कोर नहीं कर पाते हैं, बाद में लगता है कि अरे हम तो फेल हो गए जबकि हमारा क्वेश्चन पेपर इतना ईजी था। तो एक्चुअल में क्या है ना कि ये जो ईजी क्वेश्चन है वो एक तरह का ट्रैप है, मतलब जो जेन्यून स्टूडेंट नहीं होते वो फंस जाते हैं इस ट्रैप में, लगता है कि बहुत आसान है और वो तैयारी भी उसी स्टेज से करते हैं और फिर फाइनल सिलेक्शन उनका नहीं हो पाता है। तो यहाँ पे अगर हम प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर और इसके पैटर्न को देखें तो क्वेश्चन इज क्वाइट डिफिकल्ट, इवन कि जो आपका स्टेट से क्वेश्चंस पूछे जाते हैं वो आपको बहुत सारे बुक्स में नहीं मिलेंगे। इवन कुछ हिस्ट्री से ऐसे ऐसे ज्योग्राफी से बिहार हिस्ट्री और बिहार ज्योग्राफी से ऐसे क्वेश्चन पूछ दिए जाते हैं कि जो किसी भी किताब में कहीं नहीं मिलेगा। लेकिन हमको उसके लिए इतना ये परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि अगर हम देखा जाए अभी तक का जो बीपीएससी का एग्ज़ाम हुआ है, अगर एक जनरल कैटेगरी का स्टूडेंट भी 150 मार्क क्वेश्चंस में 100 क्वेश्चंस कर लेता है तो उसका श्योर एंड सर्टन सिलेक्शन पीटी में हो जाता है। तो हमें अपनी तैयारी भी उसी तरह से करना है। मोर ओवर क्या है कि जो बेसिक इन्फॉर्मेशन है, जैसे जो मिसलेनियस जनरल नॉलेज है, हाँ, प्रथम महिला, प्रथम पुरुष, यू कैन से कि किस देश की करेंसी क्या है, किस देश में कौन सा न्यूज़पेपर चलता है, तो इस तरह का जो विविध है जो बचपन से हम पढ़ते आ रहे हैं उस पर यहाँ पे अच्छे से उसको लर्न कर लेना है। साथ साथ क्या है कि जो बेसिक डाटा है, अब हम थोड़ा सा यहाँ पे डिस्कस करेंगे कि यूपीएससी के पीटी एग्जाम और बीपीएससी के पीटी एग्जाम में क्या डिफरेंस है। आप पाएंगे कि यूपीएससी का जो क्वेश्चंस होता है वो वहाँ पे माइन्यूट डिटेल्स में जाता है, वो डिटेलिंग पे ध्यान देता है, उसका जनरल एक जो अंडरस्टैंडिंग है विद प्रॉपर डिटेल्स पे ध्यान देता है, जबकि जो बिहार का पीटी है वो बेसिक डाटा एंड फिगर पे ध्यान देता है। इवन समटाइम्स आपको पूछ दिया जाएगा कि बिहार के एक पार्टिकुलर डिस्ट्रिक्ट की एग्जैक्ट पॉपुलेशन बाय 2011 सेंसस कितना है, जनरली ऐसा कोई याद नहीं करता है। आपको पूछ देगा कि बिहार का टोटल पॉपुलेशन बाय 2011 सेंसस कितना है, वो लास्ट डिजिट तक यूनिट डिजिट तक सही से पूछता है। तो अगर हम पीटी की तैयारी कर रहे हैं तो ऐसे जो बेसिक डाटा हैं, चाहे वो हिस्ट्री से रिलेटेड हो, जियोग्राफी से रिलेटेड हो, करेंट अफेयर्स से रिलेटेड हो, हमें उस पर पूरा ध्यान देना है और हमें उसको पूरी किसी भी ट्रिक्स लगा के या नोट्स बना के उसको अच्छे से याद कर लेना है और हमको तो ये ध्यान देना है। साथ में जो सबसे इम्पोर्टेंट है कि जनरली मैथ का 10 क्वेश्चन हर एक साल आता है, हर एक एग्जाम में, पीटी एग्जाम में आता है। तो जो थोड़ा सा स्टूडेंट इस पे और उसका लेवल जनरली टेंथ लेवल का होता है, और साइंस वाले स्टूडेंट तो बहुत ईजिली कर ही लेते हैं, अगर आर्ट्स बैकग्राउंड वाले भी स्टूडेंट अगर थोड़ा सा भी ध्यान दें तो वो 10 क्वेश्चंस को ईजिली कर सकते हैं। साथ साथ क्या है कि जो हमारा बिहार का जो बेसिक इन्फॉर्मेशन उसमें रहता है, ये दोनों चीज़ जो स्टूडेंट कर लेता है, क्योंकि हिस्ट्री, ज्योग्राफी, पॉलिटी जो बेसिक चीज़ें हैं, जो कंटेम्प्रेरी चीज़ें हैं, जो साथ में हमारा जो हमेशा से पढ़ते हम आ रहे हैं, वो तो सारे स्टूडेंट पढ़ते हैं। हिस्ट्री हो लो, ज्योग्राफी हो लो, पॉलिटी हो लो, ये सारे स्टूडेंट्स पढ़ते हैं, सारा पूरा कंसंट्रेशन के साथ पढ़ते हैं। लेकिन जो फाइनल पीटी में जो फाइनल सिलेक्शन होता है वो डिसाइड करता है कि आपने बिहार वाला ऑप्शन पोर्शन कितना अच्छे से याद किया है, मैथ में आपने 10 में से कितना 10 किया है। अगर अच्छा स्टूडेंट हो तो 10 में 10 करने का पूरा चांस होता है, जिसने 10 में 10 मैथ कर लिया तो उसकी प्रोबेबिलिटी बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है। साथ में हम आपका ध्यान आकर्षित करना चाहेंगे कि जो हिस्ट्री का पोर्शन है पीटी में, हिस्ट्री का बहुत इंपॉर्टेंट है, वो 30, 35, 36 तक कभी कभी आ जाते हैं उससे क्वेश्चन। साथ में आपका जो ज्योग्राफी का पोर्शन है,
करेंट अफेयर का पोर्शन है, इसमें ज़्यादा नंबर्स रहते हैं। तो अगर हम हिस्ट्री को अच्छे से प्रिपेयर कर लें, मैथ को थोड़ा अच्छे से पढ़ लें, साथ में और चीज़ों को पढ़ते रहें, बिहार स्पेशल थोड़ा सा अच्छे से कर लें, तो यहाँ पे बहुत ज़्यादा चांस होता है। यहाँ पे एक चीज़ और हम आपको थोड़ा सा बताना चाहेंगे कि पीटी पास करना और फाइनल सिलेक्शन में क्या ये अंतर है। जैसे हमने आपको पहले बताया था कि बिहार में जितने भी ग्रेजुएट लोग हैं और जिनका भी एज ग्रुप अभी बचा हुआ है, इनके लिए एज बचा हुआ है, वो इसमें अपीयर होते हैं। साथ साथ आप देखते होंगे कि जो बच्चे कंपटीशन जनरल कंपटीशन की तैयारी कर रहे, रेलवे का, एसएससी का, बैंकिंग का, तो वो उनका पीटी का जो एग्ज़ाम होता है, ये पीटी एग्ज़ाम ऑलमोस्ट सिमिलर टाइप का होता है। तो बहुत सारे स्टूडेंट जो एसएससी, रेलवे वगैरह तैयारी कर रहे हैं, वो भी इस एग्ज़ाम में अपीयर होते हैं और वो लार्ज नंबर में पीटी पास भी करते हैं। लेकिन चूंकि उनका जो एग्ज़ाम का पैटर्न होता है वन डे बेस्ड होता है, वन डे एग्ज़ाम बेस्ड होता है, तो फाइनल में जब वो जाते हैं, जब जनरल स्टडीज और ऑप्शनल की बात आती है, तो उसमें बहुत अच्छा नहीं कर पाते हैं। तो जो स्टूडेंट पीटी पास कर लेता है, तो उनका जो मेंस का कंपटीशन है थोड़ा सा आसान हो जाता है। होप कि यू आर गेटिंग माय पॉइंट्स। तो अगर हम बेसिक की तैयारी करते करते अगर हम पीटी को अच्छे से निकाल लें, तो आपका कंपटीशन और कम होते जाएगा और सिलेक्शन का चांस ज़्यादा बढ़ते जाएगा। सो फ्रेंड्स, आई विल ट्राई टू फोकस दैट, हम ये आपको ये कहना चाहेंगे, ये आपको अच्छे से बताना चाहेंगे कि पीटी पे थोड़ा सा अच्छे से ध्यान दें, उसका बेसिक डाटा फिगर्स वगैरह याद करें, और हम इसको बेहतर से बेहतर कर सके करने के लिए जो बिहार का बेसिक डाटा फिगर्स है उसको अच्छे से याद करें, और हम मैथमेटिक्स क्वेश्चन पे एक फोकस करें, तो होगा क्या कि हम पीटी को अच्छे से पास कर सकते हैं। पीटी को अच्छे से क्लियर कर लेने के बाद, पीटी में क्वालिफाई कर लेने के बाद, जब हम मेंस में जाएंगे तो इसका हमें अल्टीमेट एडवांटेज मिलेगा। अब है कि हमें इसके लिए क्या स्ट्रेटजी ये अपनाना चाहिए हमें पीटी के लिए, और इसके अलावा जो हमने डिस्कस किया है उसके अलावा और क्या स्ट्रेटजी अपनाना चाहिए। ज्योग्राफी, हिस्ट्री, पॉलिटी, इकोनॉमिक्स को अप्रोच करने, ये रिमेंबर करने के लिए, याद करने के लिए हम लोग इस तरह की बातें ये कर सकते हैं कि जो बेसिक डाटा बिहार है, जैसे डिविजन्स हो गए, डिस्ट्रिक्स हो गए, बेसिक सेंसस डाटा है, पॉपुलेशंस हैं, ज्योग्राफिकल डाइवर्सिटी एंड डिविजन्स हैं, रिवर्स हैं जो बिहार के हो गए, जो स्मॉल स्मॉल माउंटेन्स हैं, वो लोगों उन चीज़ों के बारे में हमें अच्छे से याद कर लेना चाहिए, खास करके जो बेसिक जनरल नॉलेज है जो हमने बताया मिसलेनियस टाइप का, साथ ही जो अब बिहार का जो करेंट अफेयर्स है, बिहार में क्या चीज़ें हो रही है, क्या क्या घटनाक्रम घटित हो रही है, और बिहार पॉलिटिकली और सोशली बहुत ही एक्टिव प्लेस है, तो यहाँ पे बहुत सारी चीज़ें लगातार होती रहती है, तो उन चीज़ों के बारे में हम न्यूज़ के द्वारा, न्यूज़पेपर के द्वारा, टीवी पे जो न्यूज़ आ रहा है उसके द्वारा हम अपने आप को अवेयर रख सकते हैं। साथ में बिहार में आज चूँकि डेवलपमेंट का दौर चल रहा है, तो बहुत सारी गवर्नमेंट पॉलिसी जो है मैनेजमेंट के ऊपर, पॉवर्टी रिटार्डेशन के ऊपर, मनरेगा के ऊपर, एजुकेशन के ऊपर, बहुत सारे स्कीम्स जो है, जैसे नल जल योजना हो गया, इस तरह की स्कीम, बहुत सारी स्कीम्स गवर्नमेंट के द्वारा लॉन्च की जा रही है, तो उसका जो इम्प्लीमेंटेशन ग्राउंड लेवल पे हो रहा है, उसकी क्या मोडलिटी है, उसमें क्या रूल्स हैं, उसमें क्या क्या बेसिक चीज़ें हैं, कौन कौन लोग उसमें इन्वॉल्व हैं, किस तरह का लाभ लोगों को मिल रहा है, इसके बारे में हमें बेसिक जानकारी होनी चाहिए, ताकि जब हम पीटी और मेंस के एग्ज़ाम में जाएँ तो इससे हमको फ़ायदा मिल सके। साथ में है जो प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन पेपर है, इट्स अ वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट। अगर आप प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन पेपर अच्छे से, जो भी अवेलेबल है मार्केट में, जिस जितने ईयर्स का भी, अगर आप उसको अच्छे से स्टडी कर लें, तो आप एक पूरा पैटर्न समझ पाएंगे कि इसमें आखिर किस तरह का सवाल किस सब्जेक्ट से पूछा जा रहा है। तो इससे होगा क्या कि आप उसको जो फोर्थ कमिंग एग्जाम्स है उसकी तैयारी आप अच्छे से कर सकते हैं। और एक चीज़ और हम यहाँ पे आपका जो ये ध्यान करना चाहेंगे, आई विल ट्राई टू टेक योर व्यूज, है कि जो भी गवर्नमेंट पॉलिसी और स्कीम लागू हो रही है अभी बिहार में, तो इनको लागू करने वाले जो ऑफिसर्स होते हैं वो बिहार सिविल सर्वेंट ही होते हैं, बीपीएससी के ही थ्रू होते हैं। फाइनल जो रीच जिनको करना है, जैसे अभी मोदी जी के द्वारा इतनी बड़ी 20 लाख करोड़ का जो है पैकेज की घोषणा की गई, तो ये आखिर ये इतना 20 लाख करोड़ जाएगा क्या, ये डिफरेंट डिफरेंट स्टेट्स में जाएगा, और इन पैसों को एक्चुअल नीडी लोगों तक पहुंचाने के लिए या फिर इनका सही से यूज करने के लिए वो माध्यम यही सिविल सर्वेंट ही होगा। तो एज ए सिविल सर्वेंट विल हैव ए ग्रेटर स्कोप, विल हैव ए ग्रेट चांस इन फैक्ट टू टेक ए बेटर पार्टिसिपेशन इन द डेवलपमेंट प्रोसेस ऑफ कंट्री एंड स्टेट। अब हम लोग बात करेंगे मेंस के बारे में।
तो मेंस में आप लोग जानते होंगे कि पांच पेपर होता है, एक पहला पेपर जो होता है हिंदी कंपलसरी होता है, दो पेपर जनरल स्टडीज के होते हैं, जो दो पेपर ऑप्शनल सब्जेक्ट के होते हैं। आई थिंक कि अब तक आपने सभी लोगों ने अपना अपना ऑप्शनल सब्जेक्ट चूज कर लिया होगा, चूज करने के साथ साथ जो है उसमें तैयारी भी शुरू कर दिया होगा। अब हम लोग बात करें कंपलसरी हिंदी, चूँकि बिहार हिंदी भाषी क्षेत्र है तो यहाँ के स्टूडेंट जनरली हिंदी में फ्लुएंट ही होते हैं और जो हिंदी का ऑप्शनल पेपर है उसको कभी ज़्यादा दिक्कत नहीं आती। लेकिन एक चीज़ हम आपको, इसलिए लोग तैयारी भी ज़्यादातर नहीं करते, लेकिन हम आपको ये बताना चाहेंगे कि चूँकि बीपीएससी का जो हिंदी का एग्ज़ाम होता है वो पहला पेपर होता है आपका, इट्स योर फर्स्ट पेपर, और अगर फर्स्ट पेपर अगर आप एग्ज़ाम में बैठते हैं और फर्स्ट पेपर आपका अच्छा जाता है तो आपको कॉन्फिडेंस लेवल बढ़ता जाता है, और ये कॉन्फिडेंस जब आप जीएस के पेपर्स को सॉल्व करने बैठेंगे या फिर ऑप्शनल सब्जेक्ट्स ये करने बैठेंगे तो एग्ज़ाम में आपको बहुत ज़्यादा मदद मिलेगी, क्योंकि आखिर प्रिपरेशन सब लोग करते हैं, तो जो ज़्यादा कॉन्फिडेंट होता है, जो ज़्यादा चैलेंजेस एक्सेप्ट कर सकता है, जो ज़्यादा डिटरमिंड होता है, वही फाइनली सिलेक्शन लिस्ट में आता है। तो अगर हम कंपलसरी हिंदी पेपर को अच्छे से ये कर लें तो अच्छा एग्जाम हमारा जाता है तो एक अच्छी शुरुआत हमको मिल सकती है और जिसका फ़ायदा हमें लगातार मिलते रहेगा। मेन सिलेबस के स्टडी पेपर जनरल स्टडीज पेपर वन की बात करें तो ये इसमें जो होता है पहला है कि मॉडर्न इंडियन हिस्ट्री एंड इंडियन कल्चर। इंडियन हिस्ट्री बात करते हैं, जैसे मॉडर्न इंडियन हिस्ट्री, अंग्रेज इंडिया में आए, इंग्लिश में आए, ईस्ट इंडिया कंपनी ने क्या क्या पॉलिसी लागू की, फिर हमारा 1857 का विद्रोह आ गया, उसमें बिहार का क्या पार्टिसिपेशन था, साथ भी हम लोग अगर देखें तो जो डेवलपमेंट्स हुआ है एजुकेशन के क्षेत्र में, एजुकेशन के क्षेत्र में हो गया, उसके बाद अगर हम बात करें इकोनॉमी में क्या क्या डेवलपमेंट हुआ, कौन कौन सी लड़ाइयाँ लड़ी गई स्वतंत्रता के लिए, कौन कौन से इम्पोर्टेंट लीडर्स थे, इन सब चीज़ों के बारे में हमें डिटेल्स में पढ़ना होता है। साथ में इंडियन आर्ट्स एंड कल्चर जो है वो ज़्यादा इम्पोर्टेंट होता है, मौर्यन आर्ट्स कैसा था, मौर्यन का स्थापत्य कला कैसी थी, इस तरह से जो डिफरेंट डिफरेंट जो राज्य के राज्य शासन हमारे यहाँ बिहार पर रही है उनके उनकी आर्ट्स एंड कल्चर में क्या क्या डेवलपमेंट्स हुआ था उसके बारे में हम लोग यहाँ डिटेल में पढ़ेंगे, और हमेशा उससे क्वेश्चन पूछा जाता है। अगर हम उसकी अच्छी सी तैयारी कर लें तो जनरल स्टडीज पेपर वन में हम ज़्यादा अच्छा कर पाएंगे। साथ में इसमें करेंट इवेंट्स ऑफ नेशनल इंटरनेशनल इम्पोर्टेंस रहता है, जो भी घटनाएं हमारे चारों तरफ नेशनली इंटरनेशनली और स्टेट में हो रही है उससे हमें अवेयर होना है, और इसका सिलेबस पेपर वन में रहता है। और पेपर वन का जो सबसे क्रक्स पॉइंट है वो स्टैटिक्स होता है। आपने देखा होगा कि बार डायग्राम आ रहा है, पाई चार्ट आ रहा है, हर साल आता है, और थोड़ा ट्रिकी भी होता है, थोड़ा सा जनरल स्टैंडर्ड से थोड़ा सा डिफिकल्ट होता है, लेकिन अगर हम उसकी तैयारी शुरू से करें तो लास्ट टाइम में हमको बहुत ज़्यादा मदद मिलेगी। अगर हम इस चैप्टर को अच्छे से कर लें, इस पार्ट को, जीएस पार्ट के इस पार्ट सिलेबस वाले पार्ट को अगर हम अच्छे से कर लेते हैं तो हमें पेपर वन में एक एक्स्ट्रा एज मिल जाएगा। जनरली क्या होता है कि क्वेश्चन लिखते लिखते जब हम इस टॉपिक पे पहुंचते हैं जहाँ से कि हमारा स्टैटिक शुरू होता है तो हमारे पास टाइम कम बचता है, जब टाइम कम बचता है तो क्या है कि हम कैलकुलेशन चूँकि उसमें ज़्यादा करना पड़ता है तो हम बहुत ज़्यादा गलतियाँ कर देते हैं, या समटाइम होता है कि हमारा क्वेश्चन छूट भी जाता है। तो आपको इस तरह से स्ट्रेटजी बनानी है कि या तो आप एक बार क्वेश्चन देखने के बाद देख लीजिए कि जो उसका क्वेश्चन पूछा गया है वो किस तरह का है, अगर थोड़ा सा आसान है और अगर आप पहले वाले क्वेश्चन लगता है कि आपके कंट्रोल में है तो हो कि आप पहले उसको जितने भी जो डाटा व फिगर्स वाले जो स्टैटिक्स है उसको पहले आप अच्छे से बना लें, ताकि कि आप लास्ट टाइम इसके लिए ना छोड़ें और उसमें आपको इतना ऐसा ना हो कि आपके पास उसको सॉल्व करने के लिए टाइम ही ना बचे जबकि आपको प्रश्नों का जवाब आते हैं। इसलिए जब हम पेपर वन स्टडीज जनरल स्टडीज पेपर वन का हम स्ट्रेटजी बनाते हैं तो उसका जो फोकस पॉइंट होता है वो हमारा स्टैटिक्स होता है, और उसको अच्छे से हैंडल करने के लिए हमें अच्छी प्रैक्टिस की ज़रूरत है। साथ में हम एग्ज़ाम के समय में कैसे उसको हम आंसर कर सकें इसके लिए हमें अच्छे से तैयार रहना होगा। दूसरा है कि जब जनरल स्टडीज पेपर टू है तो उसमें पॉलिटिकल सिस्टम ऑफ इंडिया एंड बिहार है, अपने कॉन्स्टिट्यूशन के बारे में पढ़ेंगे, हमारा कॉन्स्टिट्यूशन किस तरह से अभी लागू हो रहा है, उसमें क्या क्या कमियां हैं, उसमें क्या क्या अमेंडमेंट्स हो रहे हैं, हाँ जो चेंजिंग सोसाइटी ऑफ इंडिया है उसमें कैसे वो एडेप्टेबल है या नहीं है, हमारा जो कॉन्स्टिट्यूशन कैसे एक लिविंग डॉक्यूमेंट है, उसमें हमारा फंडामेंटल राइट्स, ऑल दिस टाइप ऑफ थिंग्स यू हैव टू स्टडी हियर, यू हैव टू, ये सारे सिलेबसिस में है जिसको कि आपको स्टडी करना। साथ में जो बिहार का पॉलिटिकल सिस्टम है उसके बारे में भी आपको अच्छे से ध्यान देना। दूसरा इसमें रहता है इंडियन इकोनॉमी एंड ज्योग्राफी,
इंडियन फिजिकल इकोनॉमी ऑफ सोशल एंड सोशल ज्योग्राफी ऑफ इंडिया एज वेल एज बिहार आपको पढ़ना पड़ेगा। तो बिहार में क्या क्या एडवांटेजेज है, क्या क्या डिसएडवांटेजेज हैं, बिहार के डेवलपमेंट में कैसे इसके ज्योग्राफिकल कंडीशन का योगदान है, कैसे इसके पिछड़ेपन में ज्योग्राफिकल कंडीशन को भी ये उत्तरदायी माना जा रहा है, ये सारी चीज़ें आपको इसमें पढ़ना है और आपको इसमें बिहार के ऊपर ज़्यादा फोकस करना है। मोर ओवर इसमें एक और इम्पोर्टेंट पार्ट होता है साइंस एंड टेक्नोलॉजी, जो डेवलपमेंट आजकल इस फील्ड में हो रहा है उसका इंडियन और बिहार पे क्या असर पड़ रहा है। साथ में जो साइंस एंड टेक्नोलॉजी का डेवलपमेंट बिहार में अभी तक हुआ है उसके बारे में भी हमें जानना है, और जो इम्पोर्टेंट साइंटिफिक एंड टेक्नोलॉजिकल डेवलपमेंट हो रहा है वो हमारे गवर्नेंस में, हमारे डे टू डे लाइफ में कैसे इफेक्ट डाल रही है उसके बारे में इसमें भी हमको अच्छे से पढ़ना है। तो जनरल स्टडी पेपर वन, स्टडी पेपर टू को हमको बहुत ही अच्छे से प्रिपेयर करना है ताकि हम जो है ऑप्शनल पेपर को अच्छे से ये कर सकें। इसमें बहुत सारे स्टडी मटेरियल्स आपको मार्केट में अवेलेबल हैं, लेकिन चूँकि प्लेथोरा स्टडी मटेरियल्स यू हैव टू फाइंड व्हाट इज मोर सुटेबल फॉर यू। खास करके जब हम बिहार सेंट्रिक चीज़ें पढ़ते हैं तो उसके लिए हमें अच्छी पब्लिकेशन की बुक होनी चाहिए जो हमको सारा इन्फॉर्मेशन सही सही डाटा के साथ दे सके। इसके लिए अगर हम बुक्स की बात करें तो आप जनरल स्टडीज पेपर वन के लिए आप हिस्ट्री में, आप अगर आप हिस्ट्री ऑप्शनल है तब तो फिर उसकी बहुत ज़्यादा प्रिपरेशन की ज़रूरत नहीं है, लेकिन अगर आप किसी और दूसरा सब्जेक्ट अगर आपका ऑप्शनल है तो इसमें जो मॉडर्न इंडियन ऑफ इंडिपेंडेंस बिपिन चंद्रा है, इट्स अ वेरी इंपॉर्टेंट बुक फॉर इट। और साथ में जो साथ में हमारा जो स्पेक्ट्रम का बुक है इंडियन डेवलपमेंट इंडियन फ्रीडम फाइट, वो भी बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है इसके लिए। इसी तरह आप अगर चाहें तो 11th and 12th का पूरा आपको सिलेबस कंप्लीट कर लेना चाहिए, उसका ज्योग्राफी का साथ साथ उसका जो है पॉलिटी वाला पार्ट है, ये सब आपको मदद बहुत ज़्यादा करने वाली है इसमें। साथ में जो डीडी बसु का पॉलिटी है वो भी बहुत ही यूज़फुल होता है इसमें। और हम आपसे इसमें ये चीज़ रिक्वेस्ट करना चाहेंगे कि एक साथ बहुत सारी बुक्स पढ़ने की ज़रूरत नहीं है, ऐसा नहीं हो कि हम डीडी बसु भी पढ़ रहे हैं, स्पेक्ट्रम से भी पढ़ रहे हैं, बहुत सारे कोचिंग का गाइड्स भी पढ़ रहे हैं, बहुत सारा स्टडी मटेरियल पढ़ रहे हैं। इससे क्या होगा कि आपको बहुत सारा कन्फ्यूजन पैदा होगा और आप उसको अच्छे से मैनेज भी नहीं कर पाएंगे। आप एक ही बुक पढ़ें, अच्छा बुक पढ़ें और उसको सिलेबस को अच्छे से कंप्लीट करें, और उसी को अच्छे से अगर हम बार बार रिवाइज करेंगे साथ साथ में बीच बीच में अगर हम कोई दूसरा भी साइड से देख लें, हम थोड़ा सा इंटरनेट का हेल्प ले लें, पहले जो सवाल आए हैं उसका जो सॉल्व पेपर है उसको देख लें, तो इससे हमको जीएस 1 और 2 में काफ़ी मदद मिल सकती है। अब हम लोग बात करेंगे कि बहुत सारे स्टूडेंट्स हैं जो हिस्ट्री ऑप्शनल रखते हैं, साथ साथ में वो हिस्ट्री ऑप्शनल तो है ही, साथ में हमने भी देखा कि पीटी में और जीएस मेंस में हिस्ट्री का बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंस है, इट हैज़ ए बिग इम्पोर्टेंस इन पीटी। हमने देखा कि अप टू 30-35 क्वेश्चंस आर बीइंग आस्क्ड इन पीटी, मेंस का भी इम्पोर्टेंट जो एक हाफ पोर्शन कवर करता है हिस्ट्री। तो इसके प्रिपरेशन के लिए हमें एक अच्छी स्ट्रेटजी बनानी पड़ेगी और हमें टोटलिटी में बनानी पड़ेगी कि हम ऐसा कोई बुक पढ़ें जिससे कि हमारा मेंस वाला पोर्शन भी कवर हो जाए और पीटी का भी पोर्शन कवर हो जाए। थैंक यू फ्रेंड्स, आज हम लोग इतना ये किए हैं, इतना हम लोगों ने इसको बीपीएससी के इस पूरे एग्जाम पैटर्न को समझने की कोशिश की है। हम लोग नेक्स्ट सेशन में देखेंगे कि हिस्ट्री जो एक इम्पोर्टेंट पार्ट है उसके डिफरेंट चैप्टर्स को हम लोग कवर करना शुरू करेंगे, साथ साथ में हम उसका पूरी अच्छी सी तैयारी कैसे करें वो उसके बारे में हम लोग देखेंगे। थैंक यू फ्रेंड्स।